मैं पीयूष मैत्रपाठी आज आपके सम्मुख पुनः उपस्थित हूँ रश्मिरथी के तृतीय सर्ग को लेकर। रश्मिरथी का तृतीय सर्ग है पांडव अज्ञातवास पूर्ण करके वापस हस्तिनापुर आते हैं। तो वापस हस्तिनापुर आने के बाद दिनकर जी ने जो रचना की है वो अनमोल है, अमूल्य है। दूसरा कोई दिनकर ऐसी रश्मिरथी या ऐसा महाभारत का वर्णन कर ही नहीं सकता जो इतना अचूक और अकाट्य लेकर आते हैं और हर तरह की भूमिका बांधते हुए कि हो गया पूर्ण अज्ञातवास, पांडव लौटे वन से साहस, पावक सा कनक सदृश तप कर, वीरत्व लिए कुछ और निखर, सौभाग्य न सब वीरत्व लिए कुछ और निखर, नस नस में तेज प्रवाह लिए कुछ और नया उत्साह लिए। सच है विपत्ति जब आती है कायर को ही दहलाती है, सूरमा नहीं विचलित होते क्षण एक नहीं धीरज खोते, विघ्नों को गले लगाते हैं कांटों में राह बनाते हैं, मुख से न कभी उफ कहते हैं, संकट का चरण न कहते हैं, जो आ पड़ता सब सहते हैं, उद्योग निरत नित रहते हैं, शूलों का मूल निशाने को चढ़ खुद विपत्ति पर छाने को, है कौन विघ्न ऐसा जग में टिक सके वीर नर के मग में, खम ठोक ठेलता है जब नर पर्वत के जाते पांव खड़, मानव जब जोर लगाता है पत्थर पानी बन जाता है, गुण बड़े एक से एक प्रखर हैं छिपे मानवों के भीतर, मेहंदी में जैसे लाली हो वर्तिका बीच उजियारी हो, बत्ती जो नहीं जलाता है रोशनी नहीं वह पाता है, पीसा जाता जब इक्षुदंड, पीसा जाता जब इक्षुदंड, बहती रस की धारा अखंड, मेहंदी जब सहती है प्रहार, बनती ललनाओं का श्रृंगार। जब गन्ने को पेरा जाता है तभी उसमें से रस निकलता है और मेहंदी जब पीसी जाती है तभी वह अपनी लालिमा छोड़ती है। पीसा जाता जब इक्षुदंड, बहती रस की धारा अखंड, मेहंदी जब सहती है प्रहार, बनती ललनाओं का श्रृंगार। जब फूल पिरोए जाते हैं, फूलों की जब माला बनाई जाती है, गूंथा जाता है, घोपा जाता है, आपस में एक दूसरे की कड़ी से कड़ी जोड़ी जाती है, जब फूल पिरोए जाते हैं हम उनको गले लगाते हैं। वसुधा का नेता कौन हुआ, अतुलित यश क्रेता कौन हुआ, नवधर्म प्रणेता कौन हुआ, भूखंड विजेता कौन हुआ, जिसने न कभी आराम किया विघ्नों में रहकर नाम किया। जब विघ्न सामने आते हैं सोते से हमें जगाते हैं, तन को मरोड़ते हैं पल पल, मन को झंझोड़ते हैं पल पल, सतपथ की ओर लगाकर ही जाते हैं हमें जगाकर ही। वाटिका और वन एक नहीं, आराम और रण एक नहीं, वर्षा अंधप आतप अखंड, पौरुष के हैं साधन प्रचंड, बागों में शाल न मिलते हैं वन में प्रसून न खिलते, बागों में शाल न खिलते हैं वन में प्रसून न मिलते हैं, कंकड़ियां जिनकी तेज सुगर, छाया देता केवल तरवर, छाया देता केवल तरवर, कंकड़ियां जिनकी तेज सुगर, छाया देता केवल तरवर, विपदाएं लोरी दूध पिलाती हैं, लोरी आंधियां सुनाती हैं, जो लाक्षागृह में जलते हैं वो ही सूरमा निकलते हैं, जो लाक्षागृह में जलते हैं वो ही सूरमा निकलते हैं। बढ़कर विपत्तियों पर छा जा मेरे किशोर मेरे ताजा, तू स्वयं तेज भयकारी है क्या कर सकती चिंगारी है। वर्षों तक वन में घूम घूम बाधा विघ्नों को चूम चूम, सह धूप घाम पानी पत्थर, पांडव आए कुछ और निखर, सौभाग्य न सब दिन सोता है देखें आगे क्या होता है। मैत्री की राह दिखाने को, दुर्योधन को समझाने को, भीषण विध्वंस बचाने को भगवान हस्तिनापुर आए, पांडव का संदेशा लाए। क्या दो न्याय अगर तो आधा दो, पर उसमें भी यदि बाधा हो तो दे दो केवल 5 ग्राम, धरती रखो अपनी तमाम, हम वहीं खुशी से खाएंगे, परिजन पर अस न उठाएंगे। पर दुर्योधन वह भी दे न सका, आशीष समाज की ले न सका, उल्टे हरि को बांधने चला, जो था असाध्य साधने चला। जब नाश मनुज पर छाता है पहले विवेक मर जाता है, जब नाश मनुज पर छाता है पहले विवेक मर जाता है।
हरि ने भीषण हुंकार किया, अपना स्वरूप विस्तार किया। डगमग डगमग दिग्गज डोले, भगवान कुपित होकर बोले, जंजीर बढ़ाकर साध मुझे, हाँ हाँ दुर्योधन बांध मुझे। यह देख गगन मुझ में लय है, यह देख पवन मुझ में लय है, मुझ में विलीन संसार सकल, मुझ में लय है झंकार सकल। अमृत तो फूलता है मुझ में, संहार झूलता है मुझ में, उदयाचल मेरा दीप्ति भाल, भूमंडल भूस्थल वक्षस्थल विशाल, भुज परिध बंध को घेरे हैं, मैनाक मेरु पग मेरे हैं, दीप्ति जो ग्रह नक्षत्र निखर, सब है मेरे मुख के अंदर। दृग हो तो दृश्य कांड देख, मुझ में सारा ब्रह्मांड देख। शत कोटि सूर्य शत कोटि चंद्र, शत कोटि सरित शत सिंधु मंद, शत कोटि विष्णु ब्रह्म जिष्णु जगपति गणेश, शत कोटि विष्णु ब्रह्मा महेश, शत कोटि रुद्र शत कोटि काल, शत कोटि दंडधर लोकपाल। शतकोटि रुद्र शतकोटि काल, शतकोटि दंडधर लोकपाल। जंजीर बड़ा कर साध मुझे, हाँ हाँ दुर्योधन बांध मुझे। भूलोक अतल पाताल देख, भूलोक अतल पाताल देख, गत और अनागत काल देख। यह देख जगत का आदि सृजन, यह देख महाभारत का रण। मृतकों से पटी हुई भू है, पहचान कहाँ इसमें तू है। मृतकों से पटी हुई भू है, पहचान कहाँ इसमें तू है। मृतकों से पटी हुई भू है, पहचान कहाँ इसमें तू है। अंबर में कुंतल जाल देख, मेरा स्वरूप विकराल देख। सब जन्म मुझी से पाते हैं, फिर लौट मुझी में आते हैं। पड़ जाती फिर लौट मुझे में आते हैं, जिहवा से करती ज्वाल सघन, सांसों से पाता जन्म पवन। मैं जब ही मूंदता हूँ लोचन, छा जाता चारों ओर मरण। बांधने मुझे तू आया है, जंजीर बड़ी क्या लाया है। बांधने मुझे तू आया है, जंजीर बड़ी क्या लाया है। यदि मुझे बांधना चाहे मन, तो पहले बांध अनंत गगन। सोने को साध न सकता है, वह मुझे बांध कब सकता है। हित वचन नहीं तूने माना, हित वचन नहीं तूने माना। मैत्री का मूल्य न पहचाना, तो ले मैं भी अब जाता हूं। अंतिम संकल्प सुनाता हूं, याचना नहीं जब रण होगा। जीवन जय या के मरण होगा। टकराएंगे नक्षत्र निकर, बरसेगी भू पर बहिर्प्रखर। फण शेष नाग का डोलेगा, विकराल काल मुंह खोलेगा। दुर्योधन रण ऐसा होगा, फिर कभी नहीं जैसा होगा। भाई पर भाई टूटेंगे, वायश श्रृगाल सुख लूटेंगे। सौभाग्य मनुज के फूटेंगे, आखिर तू भूषाई होगा। हिंसा का पर्दाई होगा। थी सभा सन्न सब शोक डरे, चुप थे या थे बेहोश पड़े। केवल दो नर ना अघाते थे, धृतराष्ट्र विदुर सुख पाते थे। कर जोड़ खड़े प्रमुदित निर्भय, दोनों पुकारते थे जय जय। दोनों पुकारते थे जय जय। अब भगवान ने हर तरह से समझाया बुझाया। केशव ने दुर्योधन को जो भी तरीका था समझाने का, शांति प्रस्तावक का जो भी प्रस्ताव था, जो भी तरीका था मान मनोबल का, हर मान मनोबल हर तरीका अख्तियार कर लिया। लेकिन कौरव या दुर्योधन के बात पल्ले नहीं पड़ी। उसकी समझ में एकदम उसकी मति मारी गई थी, उसकी सोच ही खत्म हो गई थी। वो तो एकदम मतवाला था। अब केशव निराश हो जाते हैं और निराश हताश होकर उस सभा को छोड़ देते हैं। तब दिनकर जी लिखते हैं, भगवान सभा को छोड़ चले, करके रण गर्जन घोर चले। सामने कर्ण सकुचाया सा, आ मिला चकित भरमाया सा। हरि बड़े प्रेम से कर धर कर, अब कूटनीति खेलते हैं हरि। हरि बड़े प्रेम से कर धर कर, ले चढ़े उसे अपने रथ पर। रथ चला परस्पर बात चली, रथ चला परस्पर बात चली। शम दम की टेढ़ी घात चली, शीतल हो हरि ने कहा हाय। अब शेष नहीं कोई उपाय, हो हमें विवश धन धरना है।
क्षत्रिय समूह को मरना है, मैंने कुछ कितना कहा नहीं, विष व्यंग बाण तक सहा नहीं, पर दुर्योधन मत वाला है, कुछ नहीं समझने वाला है, चाहिए उसे बस रण केवल, सारी धरती की मरण केवल। कर्ण से हर बातें बता रहे हैं, जो भी तरीका है, जो भी कूटनीति का एक माध्यम है, हर बात अब बताते चल रहे हैं। कर्ण रथ हाँक रहा है, केशव उस रथ पर बैठे हैं, जबकि वह रथ केशव का है। कर्ण ने जो सम्मान देना था उसने भरपूर कोशिश किया केशव को सम्मान देने की और सम्मान करने की। क्षत्रिय समूह को मरना है, मैंने कुछ कितना सहा नहीं, विष व्यंग बाण तक सहा नहीं, पर दुर्योधन मत वाला है, कुछ नहीं समझने वाला है, चाहिए उसे बस रण केवल, सारी धरती की मरण केवल। हे वीर, बोलो तुम ही अकाम, क्या वस्तु बड़ी थी 5 ग्राम, वह भी कौरव को भारी है, मत गई मूढ़ की मारी है। वह भी कौरव को भारी है, मत गई मूढ़ की मारी है, दुर्योधन को बोधूं कैसे, इस रण को अवरोधूं कैसे। सोचो क्या दृश्य विकट होगा। बताते हैं कि सोचो अब क्या दृश्य विकट होगा, सोचो क्या दृश्य विकट होगा, रण में जब काल प्रकट होगा। बाहर शोणित की तप्त धार, भीतर विधवाओं की पुकार, बच्चे विषण्ण बिल्लाएंगे, बूढ़े अनाथ बिल्लाएंगे, बच्चे अनाथ चिल्लाएंगे, चिंता है मैं क्या और करूं, शांति को छिपा किशोर धरूं, सब राह बंद मेरे जाने। हाँ, एक बात यदि तू माने तो शांति नहीं जल सकती है, सम्राज्ञी अभी टल सकती है। तो शांति नहीं जल सकती है, सम्राज्ञी अभी टल सकती है। पा तुझे धन्य है दुर्योधन, तू एकमात्र उसका जीवन, तेरे बल की है आस उसे, तुझसे जय का विश्वास उसे, तू संग न उसका छोड़ेगा, वह क्यों रण से मुंह मोड़ेगा। क्या अघटनीय घटना कराल, तू प्रथा कुक्ष का प्रथम लाल, बन सूत अनादर सहता है, कौरव के दल में रहता है। तू प्रथा कुक्ष का प्रथम लाल, प्रथा कुक्ष कुंती, तू कुंती का प्रथम लाल है, तू प्रथा कुक्ष का प्रथम लाल, बनसूत अनादर सहता है, कौरव के दल में रहता है। सरचाप उठाए 8 प्रहर, पांडव से लड़ने हो तत्पर, माँ का स्नेह पाया न कभी, सामने सत्य आया न कभी, किस्मत के फेरे में पड़कर प्रेम बसा दुश्मन के घर, निज बंधु मानता है पर को, कहता है शत्रु सहोदर को, पर कौन दोष इसमें तेरा, बस कहा मान इतना मेरा, पर कौन दोष इसमें तेरा, बस कहा मान इतना मेरा, अब चल होकर संग अभी मेरे, है जहां 5 भ्राता तेरे, हम मिलकर मोद मनाएंगे, तेरा सौभाग्य मनाएंगे। बिछुड़े भाई मिल जाएंगे, हम मिलकर मोद मनाएंगे। कुंती का है तू तनय ज्येष्ठ, बल बुद्धिशील में परम श्रेष्ठ, मस्तक पर मुकुट धरेंगे हम, तेरा अभिषेक करेंगे हम, आरती समोद मनाएंगे, सब मिलकर पांव पखारेंगे। पद त्राण भीम पहनाएगा, धर्माचित चंवर डलाएंगे, पहरे पर पार्थ प्रवर होंगे, सहदेव नकुल अनुचर होंगे, भोजन उत्तरा बनाएगी, पांचाली पान खिलाएगी। आहा, क्या दृश्य सुभग होगा, आहा क्या दृश्य सुभग होगा, आनंद चमत्कृत जब होगा, सब लोग तुझे पहचानेंगे, असली स्वरूप में मानेंगे। खोई मणि जब पाएगी, कुंती फूले न समाएगी, रण अनायास रुक जाएगा,
कुरुराज्य स्वयं झुक जाएगा। संसार बड़े सुख में होगा, कोई न कहीं दुख में होगा। सब गीत खुशी के गाएंगे, सब गीत खुशी के गाएंगे, तेरा सौभाग्य मनाएंगे। कुरु राज्य समर्पण करता हूं, सौभाग्य समर्पण करता हूं, यश मुकुट मान सिंहासन ले। कुरु राज्य समर्पण करता हूं, सौभाग्य समर्पण करता हूं, यश मुकुट मान सिंहासन ले। बस एक भीख मुझको दे दे, कवरों को तज रण रोक सके, भूखा हर भावी शोक सके। अब क्या अंतिम में कहां से कहां आ गए? कवरों को तज रण रोक सके, भूखा हर भावी शोक सके। सुन सुनकर कर्ण अधीर हुआ। कर्ण तो कर्ण था, पहले ही बताया था कि कर्ण जैसा मित्र जिसको भी मिले है वो मित्र नहीं, वो धरती का सबसे बड़ा विजेता निकलता है। मुझे भी तमाम मित्र मिले तो मैं भी वैसे अपने आप को भाग्यशाली मानता हूं, लेकिन कर्ण जैसा अगर मिल जाए तो वो तो परम सौभाग्यशाली होगा। सुन सुनकर कर्ण अधीर हुआ, क्षण एक तनिक गंभीर हुआ, फिर कहा बड़ी यह माया है, जो कुछ आपने बताया है, दिन मणि से सुनकर यही कथा, मैं भोग चुका हूं ग्लानि व्यथा। मैं ध्यान जन्म का धरता हूं, उन्मन यह सोचा करता हूं, कैसी होगी वह मां कराल, निज तन से जो शिशु को निकाल, धाराओं में धर आती है, अथवा जीवित दफनाती है। सेवती मास दस्तक जिसको, पालती उदर में रख जिसको, जीवन का अंश पिलाती है, अंतर का रुधिर पिलाती है, आती फिर उसको फेंक कही, नागिन होगी वह नारी नहीं। हे कृष्ण, अब आप चुप ही रहिए, इस पर न तनिक कुछ भी कहिए, सुनना न चाहते अधिक श्रवण। जिस माँ ने मेरा किया जनन, वह नहीं नारी कुलघाली है, सर्पिणी परम विकराली है। पत्थर समान उसका हिय था, सुत से समाज बढ़कर हिय सुत था, सुत से समाज बढ़कर प्रिय था। गोदी में आग लगा करके मेरा कुल वंश छिपा करके, दुश्मन का उसने काम किया, माताओं को बदनाम किया। कुंती के लिए क्या क्या शब्द नहीं कह दिया कर्ण ने, माताओं को बदनाम किया। मां 5 तने फूली फूली, मां 5 तने फूली फूली, दिन रात बड़े सुख में झूली। मां का पै भी न पिया मैंने, उल्टे अभिशाप लिया मैंने। वह तो यशस्विनी बनी रही, सबकी भव मुझ पर तनी रही। कन्या वह रही अपरिणीता, जो कुछ बीता मुझ पर बीता। मैं जाति गोत्र से दीनहीन, राजाओं के सम्मुख मलिन। जब रोज अनादर पाता था, कह शूद्र पुकारा जाता था। पत्थर की छाती फटी नहीं, कुंती तब भी तो कटी नहीं। मैं सूत वंश में पलता था, अपमान अनल में जलता था। सब देख रही थी ग्लानि व्यथा, सब देख रही थी दृश्य व्यथा। मां की ममता भी पर हुई व्यथा, छिपकर भी वह सुध ले न सकी, छाया अंचल का दे न सकी। मां 5 तने फूली फूली, दिन रात बड़े सुख में फूली। कुंती गौरव में चूर रही, मुझ पतित पुत्र से दूर रही। क्या हुआ कि अब अकुलाती है, किस कारण मुझे बुलाती है। क्या 5 पुत्र हो जाने से, सुत के धर धान्य गंवाने से, या महानाश के छाने से, या महानाश के छाने से, अथवा मन के घबराने से। नारियां सदैव हो जाती है, बिछुड़े को गले लगाती है। नारियां सदैव हो जाती हैं, बिछड़े को गले लगाती हैं।
कुंती जिस भय में चूर रही, तज मुझे दूर हट खड़ी रही। वह पाप अभी भी है मुझ में, वह शाप अभी भी है मुझ में। क्या हुआ कि वह डर जाएगा, कुंती को काट न खाएगा। सहसा क्या हाल विचित्र हुआ, मैं कैसे पुण्य चरित्र हुआ। सहसा क्या हाल विचित्र हुआ, मैं कैसे पुण्य चरित्र हुआ। कुंती का क्या चाहता हृदय, मेरा सुखिया पांडव की जय। यह अभिनंदन नूतन क्या है, केशव यह परिवर्तन क्या है। केशव यह परिवर्तन क्या है। क्या हुआ, मैं हुआ धनुर्धर जब नामी, सब लोग हुए हित के कामी। मैं हुआ धनुर्धर जब नामी, सब लोग हुए हित के कामी। पर ऐसा भी था एक समय, जब यह समाज निष्ठुर निर्दय, किंचित न स्नेह दर्शाता था, विष व्यंग बाण बरसाता था। उस समय सुअंक लगा करके, उस समय सुअंक लगा करके, अंचल के तले छिपा करके, चुंबन से कौन मुझे भरकर, ताड़ना ताप लेती थी हर। राधा को छोड़ भजूं किसको, जननी है वही तजूं किसको। हे कृष्ण जरा यह भी सुनिए, सच है कि झूठ मन में गुनिए। धूलों में मैं था पड़ा हुआ, किसका स्नेह पा बड़ा हुआ। किसने मुझको सम्मान दिया, नृपता दे महिमावान किया। अपना विकास अवरुद्ध देख, सारे समाज का क्रुद्ध देख। भीतर जब टूट चुका था मन, आ गया अचानक दुर्योधन। निश्चल पवित्र अनुराग लिए, मेरा समस्त सौभाग्य लिए। निश्चल पवित्र अनुराग लिए, मेरा समस्त सौभाग्य लिए। कुंती ने केवल जन्म दिया, राधा ने मां का कर्म किया। पर कहते जिसे असल जीवन देने आया वह दुर्योधन। वह नहीं भिन्न माता से है, बढ़कर सोदर भ्राता से है। राजा रंग से बना करके, यश मान मुकुट पहना करके, बाहों में मुझे उठा करके, सामने जगत के ला करके, कर्तव्य क्या क्या न किया उसने। मुझको नव जन्म दिया उसने। मैं ऋणी है, ऋणी कर्म का रोम रोम। जानते सत्य यह सूर्य सोम। तन मन धन दुर्योधन का है, यह जीवन दुर्योधन का है। सुरपुर से मैं मुंह मोड़ूंगा, केशव मैं उसे न छोड़ूंगा। सच है मेरी है आस उसे, मुझसे जय का विश्वास उसे। मुझ पर अटूट विश्वास उसे, हाँ सच है मेरे ही बल पर ठाना है उसने महासफर। पर मैं कैसा पापी हूँगा, दुर्योधन को धोखा दूंगा। रह सदा साथ खेला खाया, सौभाग्य सुयस उससे पाया। अब जब विपत्ति आने को है, घन घोर घटा छाने को है, तज उसे भाग जब जाऊंगा, कायर कृतघ्न कहलाऊंगा। तज त्याग उसे यदि जाऊंगा, कायर कृतघ्न कहलाऊंगा। कुंती का मैं भी तनय एक तनय, जिसको होगा उसका प्रत्यय। संसार मुझे धिक्कारेगा, मन में वह यही विचारेगा। फिर गया तुरंत जब राज्य मिला, यह कर्ण बड़ा पापी निकला। मैं ही न सहूंगा विषम डंक, अर्जुन पर भी होगा कलंक। जब लोग कहेंगे डर कर ही, अर्जुन ने कैसी चाल गही। चल चाल कर्ण को फोड़ लिया, संबंध अनोखा जोड़ लिया। कोई भी कहीं न चूकेगा, सारा जग मुझ पर थूकेगा। तग त्यापशील जप योगदान, मेरे होंगे मिट्टी समान। लोभी लालची कहाऊंगा, किसको क्या मुंह दिखलाऊंगा। लोभी लालची कहाऊंगा, किसको क्या मुंह दिखलाऊंगा। जो आज आप कह रहे यार, कुंती के मुंह से
कृपाचार्य सुन वही हुए लज्जित लज्जित होते, हम क्यों रण को सज्जित होते। मिलना मिलता न कर्ण दुर्योधन को, पांडव न कभी जाते वन को। लेकिन नौका तट छोड़ चली, कुछ पता नहीं किस ओर चली। यह बीच नदी की धारा है, सूझता न कूल किनारा है। ले लील भले यह धार मुझे, लौटना नहीं स्वीकार मुझे। धर्माधिराज का ज्येष्ठ बनूं, भारत में सबसे श्रेष्ठ बनूं, कुल की पोशाक पहन करके सिर उठा चलूं कुछ तन करके। इस झूठ मूठ में यश क्या है केशव, यह सुयश सुयश क्या है। सिर पर कुलीनता का टीका, भीतर जीवन का रज फीका। अपना न नाम जो ले सकता, परिचय न तेज का दे सकता। ऐसे भी कुछ नर होते हैं, कुल को खाते और खोते हैं। विक्रमी पुरुष लेकिन सिर पर, चलता न छत्र पुरखों का धर। अपना बल तेज जगाता है, सम्मान जगत में पाता है। सब देख उसे ललचाते हैं, कर विविध यत्न अपनाते हैं। कुल गोत्र नहीं साधन मेरा, पुरुषार्थ बस एक धन मेरा। कुल ने तो मुझको जन्म किया, कुल ने तो मुझको जन्म किया। कुल ने तो मुझको फेंक दिया, मैंने हिम्मत से काम लिया। अब वंश चकित भरमाया है, खुद मुझे ढूंढने आया है। अब वंश चकित भरमाया है, खुद मुझे ढूंढने आया है। लेकिन मैं लौट चलूंगा क्या, अपने प्रण से विचरूंगा क्या। रण में कुरुपथ का विजय वरण, या पार्थ हाथ कर्ण का मरण। हे कर्ण यही गति मेरी है, तीसरी नहीं गति मेरी है। मैत्री की बड़ी सुखद छाया, शीतल हो जाती है काया। धिक्कार्य योग्य होगा वह नर, जो पाकर भी ऐसा तरवर हो अलग खड़ा कटवाता है। खुद आप नहीं कट जाता है। जिस नर की बाह गही मैंने, जिस तर की छाह गही मैंने, उस पर न वार चलने दूंगा, कैसे कुठार चलने दूंगा। जीते जी उसे बचाऊंगा, या आप स्वयं कट जाऊंगा। मित्रता बड़ा अनमोल रतन, कब उसे तोल सकता है धन। धरती की तो क्या है बिसात, आ जाए अगर बैकुंठ हाथ, उसको भी न्यौछावर कर दूं, कुरुपति के चरणों में रख दूं। सिर लिए स्कंध पर चलता हूं, उस दिन के लिए मचलता हूं। यदि चले वज्र दुर्योधन पर, ले लूं बढ़कर उसको अपने ऊपर। कटवा दूं उसके लिए गला, चाहिए मुझे क्या और भला। सम्राट बनेंगे धर्मराज, या पाएगा कुरुराज ताज। लड़ना भर मेरा काम रहा, दुर्योधन का संग्राम रहा। मुझको न कहीं कुछ पाना है, केवल ऋण मात्र चुकाना है। कुरुराज चाहता हूं मैं कब हूं, साम्राज्य चाहता मैं कब हूं। क्या नहीं आपने भी जाना, मुझको ना आज तक पहचाना। जीवन का मूल्य समझता हूं, धन को मैं धूल समझता हूं। धनराशि जोगना लक्ष्य नहीं, साम्राज्य भोगना लक्ष्य नहीं। भुजबल से कर संसार विजय, अगणित समृद्धियों का संचय। दे दिया मित्र दुर्योधन को, तृष्णा छू भी न सकी मन को। वैभव विलास की चाह नहीं, अपनी कोई परवाह नहीं। बस यही चाहता हूं केशव, दान की देव सरित निर्मल कर। सरित निर्मल कर तल के से झरती रहे सदा। निर्झर दे धर बहती रहे सदा, निर्झर दे दे बहती रहे सदा। है तुच्छ है राज्य क्या है केशव, पाता क्या नर कर प्राप्त विभव। कुछ चाक चित्त कुछ पल विलास, पर वह भी यही गवाना है, कुछ साथ नहीं ले जाना है। मुझसे मनुष्य जो होते हैं, कंचन का भार न ढोते हैं।
पाते हैं धन बिखराने को, लाते हैं रतन लुटाने को। जग में से न कभी, जग से न भी कुछ लेते हैं, दान हृदय का देते हैं। प्रासादों का कनकाक शिखर, प्रासादों का कनकाभ शिखर, आए होते हैं कबूतरों के ही घर। महलों में गरुड़ न होता है, कंचन पर कभी न सोता है। रहता वह कहीं पहाड़ों पर, शैली की फटी दरारों में। होकर सुख समृद्धि के अधीन, मानव होता निज तन छीन। सत्ता किरीट मय आसन, कहते मनुष्य का तेज भरण। नर विभव हेतु ललचाता है, नर विभव हेतु ललचाता है, पर वही मनुज को खाता है। उड़ते जो झंझावातों में, पीते जो वारी प्रपातों में। सारा आकाश अयन जिनका, विषधर धर भोजन भुजंग जिनका। वही फणि बंधु छुड़ाते हैं, धरती का हृदय जुड़ाते हैं। मैं गरुड़ कृष्ण मैं पक्षीराज, मैं गरुड़ कृष्ण मैं पक्षीराज। सिर पर न चाहिए मुझे ताज, दुर्योधन पर है विपद घोर। सकता न किसी विधि पूछे छोड़, रण खेत पाटना है मुझको। आही पास काटना है मुझको। संग्राम सिंधु लहराता है, सामने प्रलय घहराता है। रह रह कर भुजा फड़कती है, बिजली सी नसें फड़कती है। चाहता तुरंत मैं कूद पड़ूं, जीतू की समर में डूब मरूं। अब देर नहीं कीजिए केशो, अवसर नहीं कीजिए केशो। धनु की डोर तन जाने दे, संग्राम तुच्छ तन जाने दे। हाँ एक विनय है मधुसूदन, मेरी यह जन्म विजय गाथा, मेरी यह जन्म गोपन कथा गोपन। मत कभी युधिष्ठिर से कहिए, जैसे हो इसे छिपा रहिए। वे इसे जान यदि जाएंगे, सिंहासन को ठुकराएंगे। साम्राज्य न कभी स्वयं लेंगे, सारी संपत्ति मुझे देंगे। मैं भी न उसे रख पाऊंगा, दुर्योधन को दे जाऊंगा। पांडव वंचित रह जाएंगे, दुख से न छूट वे पाएंगे। अच्छा अब चला प्रणाम आर्य, हो सिद्ध समर के शीघ्र कार्य। रण में भी अब दर्शन होंगे, शार से चरण स्पर्शन होंगे। जय हो दिनेश नभ में विहरें, भूतल में दिव्य प्रकाश भरें। रण में राधे उतर आया, हरि के मन में विस्मय छाया। बोले कि वीर शतबार धन्य, तुम सा मित्र कोई अनन्य। तू कुरुपति का ही नहीं प्राण, नृपता का है भूषण महान। नरता का है भूषण महान, नरता का है भूषण महान। जय हो दिनकर जी, आप मूर्धन्य हैं, आप अमर हैं। आपका साधुवाद। और आप सब श्रोता से निवेदन है कि यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन की बटन को दबा लें, जिससे हमारा और आपका संपर्क सदा सदा के लिए जुड़ा रहा है। आपका परम साधुवाद। फिर मिलते हैं अगले अंक में।